आप लोग देख रहे हो कि हमने इसमें चॉकलेट जैम्स और चॉकलेट सिरप ऐड किया है। तो ये टेस्टी लग रहे हैं देखने में आप लोगों को, तो आप घर पे भी आप एक बार ट्राई ट्राई करना। कर सकते हो और ट्राई करके हमें बताना कि आपको कैसे लग रहा है खाने में। गाइस अब चैलेंज को हम स्टार्ट करते देना करते हैं, तो 3, 2, 1 गो।
is मतलब कुछ सेकंड से सत्यम Same आज हार time, गया। हाँ। हाँ ऑलमोस्ट कुछ सेकंड्स थे सिर्फ। तो आज की जो पनिशमेंट है मोमोज, अब उसमें जो ट्विस्ट है वो आपको अभी पता चलेगा, कुछ सेकंड्स में पता चलेगा। वैसे चॉकलेट पानी पूरी बहुत यमी थे, बहुत आप लोग tasty जरूर थे। ट्राई करना एक बार। पर एक जो मतलब पानी होता है तो ठीक होता है, बट वरना मुंह में थोड़ा ऐसा लगता है छिल गया हो जैसे कि, क्योंकि वो एकदम रूखे थे। पर टेस्टी थे, काफी अच्छे। हाँ पर टेस्टी थे, तो आप लोग जरूर ट्राई करना एक बार। करते हैं पनिशमेंट की तरफ। तो पनिशमेंट थी मोमोज, और मोमोज का जो ट्विस्ट है वो है हर्षले सिरप, क्योंकि हमारे जो गोलगप्पे थे वो भी चॉकलेट वाले थे, तो सत्यम की पनिशमेंट भी आज गोलगप्पे वाली चॉकलेट वाली होगी। और ये है गोलगप्पे का पानी जो सत्यम को उसके अंदर फिल करके खाना होगा, जो मैं आपको करूँगा। पहले खाया इतना मीठा और अब इतना नमकीन खाना पड़ेगा। तीखा। बस पानी। चॉकलेट तो अच्छी होती है, बट पानी ही नहीं अच्छा होता। पनिशमेंट है कुछ कहाँ कोई इतना बना मीठा और कहाँ इतना फिर तीखा। गंदा। गाइस, पहले मैं पीऊं या खाऊं? नहीं पहले चीयर्स करूँ या खाऊं? तुम्हारे एक आप। नहीं मैं तो जीत गई हूँ, मुझे नहीं लेनी भाई पनिशमेंट। पानी भी पूरा खत्म कर दूंगा बाद में। सॉस देखो कितना लिक्विड है। मुझे यम्मी क्यों लग रहा है दूर से देखने में? आगे देखो। नहीं मुझे नहीं ट्राई करना। यम्मी। सत्यम बोलता है मुझे पनिशमेंट देके कितनी खुशी क्यों होती है, मुझे पनिशमेंट देके खुशी क्यों होती है? क्योंकि मुझे आदत हो गया स्टार्टिंग से पनिशमेंट लेने की। चॉकलेट विद गोलगप्पे का पानी। अच्छा ये ऐसे मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ अच्छी सुनूं मैं, बट नहीं थी। अच्छी नहीं थी, खीर का देना। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करना, कमेंट करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और अगर आप चैनल पर नहीं हुआ तो उसको सब्सक्राइब करना। और एक और चीज, हाँ अब हम आपको लाइक शेयर के लिए बोल रहे हैं वो ठीक है, बट अपने घर पे जरूर ट्राई करना है इसको, गोलगप्पे को, चॉकलेट वाले गोलगप्पे, और हमें जरूर बताना कि आपको खा के कैसा लगा। बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।